भाई अगर आपको और ज़्यादा रोटेशन, पहले तो देखो ये इसमें देख, मतलब आपकी अगर फिंगर की आवाज़ लगने लगी ना, ये देखो ऐसा, एक तो सिंपल आवाज़ नहीं आ रही, एक यहाँ से फिंगर की आवाज़, फिंगर की आवाज़ आने लग जाएगी ना जब आपकी रोटेशन बहुत तेज़ हो जाएगी। मतलब देखो मेरी लेग स्पिन करा करा के देखो फिंगर कैसे होगी, देखो ये देखो, ये देखो कितनी मोड़ लो इसको, देखो ये देखो, अरे ये वाली नहीं मुड़ती पर देखो, देखो अगर आप और रोटेशन बढ़ानी है ना, देखो एक ड्रिल और बढ़िया सी, देखो ये सामने गई आधी पीछे बैठी, और ये रोटेशन पूरा एक्शन करने का, जहाँ पे बॉल फेंकनी है वहाँ पे भी। ये बहुत तगड़ी ड्रिल है टर्न के लिए।